बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आलमगीर गोल्वी और आप देख रहे हैं बुजुर्गान दीन यूट्यूब चैनल। दोस्तों, खांसी का इलाज लेकर आप लोगों के साथ हाजिर खिदमत हूं। ये इलाज रूहानी इलाज है और ये सिर्फ़ 2 आयात मुबारका का इलाज है जो कि कुरान पाक में पारा नंबर 18 सूरह मोमिनून आयत नंबर 115 ta 116 की है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आइंदा से हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तआलल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम। इसका तर्जमा समात फरमाएं। भला क्या तुम ये समझ बैठे थे कि हमने तुम्हें यूं ही बेमकसद पैदा कर दिया और तुम्हें वापस हमारे पास नहीं लाया जाएगा। गर्ज़ बहुत ऊंची शान है अल्लाह की जो सही मानी में बादशाह है। दोस्तों, इन दोनों आयात मुबारका को एक मरतबा पढ़कर शहद पर दम करके शहद को गर्म पानी में मिलाकर पिला दें। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो खांसी दूर हो जाएगी। और दोस्तों, ऐसी मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आइंदा से हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखें, हमें दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।